ये कुत्ता इस प्रेग्नेंट औरत पर भौंकने लगा, शायद उसे रोकने की कोशिश कर रहा था। इसका कारण जानकर आप हैरान हो जाओगे। कुत्ता नाले की तरफ इशारा करने लगा और जब महिला ने झांका तो मदद के लिए आसपास के लोगों को पुकारने लगी। फिर एक महिला मदद के लिए आई। उसने भी नाले में झांका तो अपनी आंखों पर यकीन नहीं कर पाई। उसने उसे उठाने की भी कोशिश की, लेकिन वो बहुत भारी था। उसी समय एक आदमी ने उन्हें देखा और अपनी गाड़ी रोककर मदद के लिए आया, लेकिन वो भी उसे उठा नहीं सका। फिर उसने गाड़ी से हथौड़ा निकाला और उसकी मदद से नाले का ढक्कन उठा लिया। अंदर उन्हें एक बिल्ली मिली जो कई दिनों से फंसी हुई थी। अगर आपको लगता है कि इन तीनों ने उसे बचाकर अच्छा काम किया तो सब्सक्राइब करें। ऐसे ही और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करो।